क्या नाम है आपका? गोपीनाथ। गोपीनाथ जी। गोपीनाथ जी, अभी कितने दिन की क्लासेस आपकी हो गई हैं? 3 महीने। 3 महीने। कहाँ से रहने वाले हैं सर? उड़ीसा से। उड़ीसा से। कैसा लग रहा है आपको कोर्स करके? बढ़िया लग रहा है, बेटर लग रहा है। अभी क्या कर रहे हो आप? अभी EMC चल रहा है। अच्छा, रिबॉलिंग चल रही IC है। रिबॉलिंग। कॉन्फिडेंस कैसा है आपका? मतलब ठीक लग रहा है कि अब फ़ोन वगैरह रिपेयर हो जाएंगे? जी। चलो, बहुत अच्छी बात है। अब आप भी आज ही ज्वाइन कीजिए हाईटेक इंस्टीट्यूट और बने एक बेहतरीन मोबाइल और लैपटॉप रिपेयरिंग इंजीनियर। अधिक जानकारी के लिए अभी कॉल करें